क्या आप जानते हो हवाई जहाज की उम्र कितनी होती है और कितने साल उड़ने के बाद उन्हें रिटायर होना पड़ता है? रिटायर होने के बाद वह कहाँ के लिए आखिरी उड़ान भरते हैं और फिर उस हवाई जहाज का क्या होता है? चलो जानते हैं। हर किसी चीज की भी एक उम्र होती है, उसके बाद उसे रिटायर कर दिया जाता है, लेकिन आमतौर पर विमानों की आयु 25 वर्ष होती है। रिटायर होने के बाद विमानों की आखिरी उड़ान फ्लाइट स्टोरेज डिब्बों की ओर होती है, जिसे एयरप्लेन बुनियाद या गिरेवियार्ड भी कहते हैं। यहाँ एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों विमान को जगह मिलती है। अगर आपको साइंस और टेक्नोलॉजी वीडियो देखने में रुचि है तो हमें सब्सक्राइब जरूर करें।